ओए इधर आ, ये ले मिठाई खा। किस खुशी में सर? अरे भाई हमने नई गाड़ी ली है। ओ कॉन्ग्रेचुलेशन सर। ऐसे कॉन्ग्रेचुलेशन नहीं चलेगा, तो गाड़ी चला के बताओ कैसी है। अभी चलाते हो सर? गाड़ी तो शानदार चल रही है सर। आजा बेटे, अब चालान कटेगा तेरा। बिना हेलमेट के घूम रहा। अरे सर लेकिन गाड़ी